पटेल ऑटो इलेक्ट्रिक में आपका स्वागत है। हमारे पास ऑल्टो है, उसका पेट्रोल पे स्टार्ट नहीं हो रही गाड़ी। ये देखो, चाबी चालू करता हूँ, इग्निशन ऑन किया है, उसकी चेक इंजन लाइट आ रही है, उसकी चेक इंजन लाइट आ रही है, उसकी बैटरी सब लाइट है, इंजन ऑयल की लाइट भी आ रही है। अब उसको एक बार बंद करके चालू करेगी। ये देखो, ये हमारी पेट्रोल पे गाड़ी, ये देखो सेल मारने के बाद भी चालू नहीं हो रही है। अब उसका हम पावर चेक करेंगे, फ्यूज़ व्यूज रिले विले सब कुछ चेक कर लेंगे, तब आगे जाके चाबी इग्निशन ऑन करके फ्यूज़ चेक करते हैं। ये हमारा मेन रिले है, ये हमारा मेन रिले है, ये हमारा फ्यूल पंप का रिले है। उसका फ्यूल पंप का रिले निकलते हैं, उसको चेक करते पहले। ये हमारे पास मल्टीमीटर भी है और टेस्ट लैम्प भी है। पहले हम टेस्ट लैम्प से 12 वोल्ट आते कि वो चेक कर लेते हैं पहले। ये हमने ग्राउंड पे लगाया है और ये हमारा मेन, हमारा टेस्ट लैम्प ऑन है। ये हमारा 12 वोल्ट आ रहा है और दूसरा चाबी चालू करने पे आ रहा है। यहाँ पे ग्राउंड आएगा कि नहीं वो चेक करेंगे। हमारा फ्यूज़ बराबर है तभी यहाँ पे 12 वोल्ट आएगा और इग्निशन आएगा। तो हमारी बराबर है। एक बार चाबी चालू बंद करके मल्टीमीटर से देख लेते हैं ग्राउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। बेस वॉल पे सेट करना है, यहाँ पे लगाना है हमको एक, यहाँ पे चाबी चालू बंद कर। ये देखो हमारा 12 वोल्ट आ गया, ग्राउंड आ रहा है। एक बार कंटिन्यूटी भी चेक कर लेंगे, ग्राउंड भी चालू करने बंद कर। जो हाँ, ये हमारा 12 वोल्ट आ रहा है ग्राउंड, मतलब हमारा ये रिले काम कर रहा है। इसमें से पावर निकलता है कि नहीं वो भी देख लेंगे। बंद करने चालू कर, चाबी चालू कर। ये देखो हमारा पावर निकल रहा है। अब हम वहाँ पे जाके देखेंगे कि हमारा चल रहा है कि नहीं। बंद कर लो सर ने। ये हमारा रिले हो गया। अब हम अंदर जाके देखेंगे, जाके उसका सॉकेट के बाद ये सॉकेट हमारा, ये उसकी 2 पिन लेके आया हूँ मैं, जो अंदर डाल के देखेंगे कितना वोल्ट आ रहा है चेक करने के लिए। मोटा वाला ये हमारा फ्यूल पंप का जो इग्निशन चालू करने पे आ रहा है पावर, हो ये हमारा ग्राउंड है। उसमें हम देखेंगे ये फ्यूल पंप वाले में लगा, ये हमारा ये 2 पिन लग गई है। अब हम 12 वोल्ट मल्टीमीटर पे सेट करके, हाँ अब चाबी चालू करके ऑन करेंगे। चाबी ऑन कर, बंद करके चालू कर। बंद करने चालू करनी, बंद करता हम उसका बराबर लगा लेंगे पिन अंदर पूरी तरह से। और इग्निशन चालू करेगा, बंद करने, हाँ चालू कर, चालू कर, बंद करने। ये वायर में हम लगाते हैं, उसका वायर निकल लेते पहले। ये उसका वायर है ना यहाँ पे, उसको भी खोल देंगे। ये सॉकेट की वजह से ये हमारा माइनस वाला वायर है और ये हमारा प्लस वाला वायर है। हम उनको टेस्ट करेंगे।
निकाल के मल्टीमीटर मोटर बंद करना चालू कर। करने बंद करनी चालू करनी। हमारा ओके, अब हम अंदर जाएंगे और उसका टाकी के पास वायर देखेंगे। ये हमारा सॉकेट है, ये दो, एक मैन है, एक ग्राउंड है, और ये दो एक गेज का है दो। इसमें ग्राउंड आते हैं और 1 मीटर पे जाता है, तब हम उसका वोल्टेज चेक करेंगे इसमें और इसमें। ये हमने 2 वायर निकाल लिए अभी, ग्राउंड और मैन। अब इग्निशन ऑन करेंगे। हाँ, अब हम यहाँ पे DC 20 वोल्ट पे सेट करेंगे और इग्निशन ऑन करेंगे। मल्टीमीटर ऑन कर दे। ये देखो हमारा वोल्टेज आ रहा है। एक बार जब बंद करने चल रहे हैं, ये देखो हमारा 12 वोल्ट आ गया है यहाँ पे, और ये हम सॉकेट से डायरेक्ट कर देंगे और तो भी नहीं चल रहा है। अब हम उसकी टाकी नीचे उतारेंगे। अब जैक लगाएंगे और जैक लगाने के बाद यहाँ से टाकी खोलेंगे। ये हमारी टाकी है, उसको निकालेंगे। कहाँ से अंदर से वायरिंग तो नहीं खराब है ना, वो चेक करेंगे। तो हम टाकी नीचे उतरते उसको जैक मार के टाकी निकाल लिए। उसका फिल्टर ये रहा और ये उसका वायरिंग है। यहाँ पे वायरिंग एकदम ओके दिख रहा है, उसका वायर है। तो हम खोलेंगे उसकी टाकी। टाकी खोल दिया, पानी में लाओ। ये हमने खोल दी टाकी उसकी। अब उसका पाइप भी निकाल लिया हमने, उसका सॉकेट। अब उसको ये हमने निकाल लिया और उसकी मोटर को निकाल लेंगे। ये देखो इसका फिल्टर भी फट गया है, फिल्टर। ये उसकी फिल्टर मोटर है। अब उसको हम देखेंगे, इसको निकालेंगे। ये उसका पेट्रोल है, पेट्रोल एकदम कम है, एकदम ये पेट्रोल है नहीं, उसके लिए उसकी मोटर जल गई मेरे को लगता है। अब उसको ये खोल लेंगे, उसकी मोटर को खोल लेंगे, अंदर से बाहर निकालेंगे। फिर डायरेक्ट करके देखेंगे चल रही है कि नहीं चल रही है। वो नहीं चल रही होगी तो हम नया मोटर डाल देंगे। तो हम निकालते हैं मोटर को उसके, ये हम निकाल लेते हैं उसके मोटर को। ये उसका गेज है, ये जमीन मोटर है उसकी। तो उसका लॉक हमने निकाल दिया। अब ये निकालेंगे मोटर। ये देखो इसकी मोटर निकाल ली, पूरा सॉकेट के साथ निकाल, पूरा मोटर निकाल लिया है, पूरा जल गया है। इसको अब पूरा नया डालेंगे। ये देखो जलने का सुगंध आ रहा है, पर आपको नहीं आएगी, पूरा जल गया है। तेरे को सुंगाएगा तो आ ही जाएगी। बोल। उसको यहाँ पे एक पॉजिटिव देंगे, यहाँ पे नेगेटिव देंगे। यहाँ से चालू करके देखेंगे, यहाँ पे ये पॉजिटिव ये नेगेटिव। और आ बैटरी पड़ी गल नहीं मोटर खराब है। हाँ ये तो चालू है बैटरी, बीच में लगाओ। मोटर शॉर्ट हो गई है, देखो नहीं चल रही है। लगाओ, नहीं चल रही है। हम उसको चेंज कर लेंगे, ये मोटर को नई मोटर डाल देंगे, बाद में दिखाते हैं। नई मोटर डालने के बाद ये उसकी नई मोटर आ गई है, नई मोटर। ये हमने फिल्टर लगा लिया उसका। अब उसका हम सॉकेट डाल के पूरा अंदर फिट कर लेंगे। ये हमने उसका जूना सॉकेट लगा दिया है। अब हम अंदर मोटर डालेंगे उसको। ये हमने अंदर लगा लिया मोटर। यहाँ पे उसका लॉक लगाएगा पीछे का, ये रहा। और उसका यहाँ पे वो भी लगाएगा, रबर का आता है। हमने लगा लिया है ये मोटर। अब उसका
कस्टमर ने बताया है। ये हम लगा लेंगे उसका ये पैकिंग, और ये हमारा कवर लग जाएगा। ये हमारी मोटर फिट हो गई है, और उसको हम यहाँ से मेन और माइनस दे के, यहाँ पर मेन लगता है, यहाँ पर माइनस चालू कर देंगे। एक बार मोटर की चालू ही होनी है, फिर हम मोटर अंदर लगा लेंगे। ये हमने पूरा कर दिया है। अब फिर हम मोटर फिट करेंगे अंदर। इसके अंदर डाल हमने मोटर टाकी फिट कर दी। अब हम पेट्रोल पे चालू करके देखेंगे। ये देखो, ये हमारे पेट्रोल पे गाड़ी। इग्निशन ऑन करके चालू करता हूँ। 2-3 बार इग्निशन चालू बंद करना है। ये देखो चेक इंजन लाइट है। अब हम स्टार्ट करेंगे न्यूट्रल करके। ये देखो हमारी चालू हो गई गाड़ी। चेक इंजन लाइट भी चली गई एकदम। हमको लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, बाय। ये CNG पे करता है, CNG पे, और ये पेट्रोल पे। ये देखो, लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना। थैंक यू, बाय।